हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है जाबिर, आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम डेफ्लाजको टैबलेट 6 mg के बारे में बात करने वाले हैं। कंपोजिशन, यूजेस, प्राइस, डोज, साइड इफेक्ट, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, जेनरिक है, स्टैंडर्ड है, सबको जानेंगे। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। देखिए फ्रेंड्स, टैबलेट अल्ट्रा ड्रग्स प्राइवेट लिमिटेड इसको मैन्युफैक्चर कर रही है। रैपिड कैम हेल्थ केयर कंपनी इसको मार्केट कर रही है। और ये 10 टैबलेट की कीमत है 10 टैबलेट की कीमत रहती है 69 रुपीज़। आप देख सकते हैं ये सिल्वर कलर की आलू पैकिंग में आता है और छोटी सी गोली है, निगलने में आसानी है। और इस टैबलेट का नाम है रिफ्लेजो 6 और डेफ्लाजोकोट इसका कंपोजिशन रहता है। तो इसके बारे में पूरी जानकारी लेंगे। देखिए, डेफ्लाजोकोट टैबलेट ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रोडक्ट है। ये एक तरह का स्टेरॉइड ये प्रोडक्ट है। इस प्रोडक्ट को खाने से, इस दवा को खाने से स्पेशली हमारे शरीर में ये एक तरह का स्टेरॉइड है, बहुत ही जल्दी वर्क करता है हमारे शरीर में। ये सूजन कम करता है, जैसे आपको कहीं पर सूजन है तो सूजन भी कम करता है। सांस की तकलीफ़ है, सांस में ये बहुत ही काम करता है। स्किन इन्फ्लेमेटरी हो या फिर कहीं पे एलर्जी है या फिर सांस फूलता हो या अस्थमेटिक पेशेंट को डॉक्टर इसको बहुत एडवाइस करते हैं। या फिर खांसी हो रही हो, फेफड़ों की एलर्जी है या कहीं बॉडी पे किसी भी तरह की एलर्जी है या स्किन एलर्जी है, यानी कि फेफड़ों की एलर्जी, अस्थमा, सांस फूलना, सांस की तकलीफ होना या स्किन की एलर्जी होना, तो इन सभी कंडीशन में डेफ्लाजोकोट टैबलेट को इस्तेमाल में लाया जाता है। डेफ्लाजोकोट टैबलेट को कुछ साइड इफेक्ट भी आपको देखने को मिल सकते हैं, जैसे गला सूखना, पेट दर्द होना या लूज मोशन होना। ये साइड इफेक्ट हैं, अगर होते हैं तो डॉक्टर से कंसल्ट करें। कंपोजिशन, यूजेस, प्राइस, डोज आपको डॉक्टर इसकी बताएगा। साइड इफेक्ट मैंने बता दिए। ये रैपिड कैम कंपनी का एक जेनरिक प्रोडक्ट है, नज़दीकी मेडिकल केमिस्ट से आपको आसानी से मिल जाता है। डेफ्लाजोकोट टैबलेट और भी बहुत सारी कंपनी की आती हैं, कोई भी आप अच्छी कंपनी की मार्केट से परचेज़ करके आप डॉक्टर के सलाह से इस्तेमाल कर सकते हैं। दवाई का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए, बच्चों के पहुंच से दवा दूर रखनी चाहिए। दवाई लेते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखना चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए है, कृपया सेल्फ मेडिकेशन ना करें। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब कुछ अच्छे से दे दूँगा, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं। बाकी कुछ रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूँगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल के ऊपर अगर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।